देहरा विधानसभा क्षेत्र के बनखंडी में जूलॉजिकल पार्क यानी चिड़ियाघर का काम जोर शोर से चला है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का यह ड्रीम प्रोजेक्ट है। मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने प्रदेश के मुखिया की कुर्सी संभालने के बाद देहरा विधानसभा क्षेत्र के बनखंडी के लिए यह सपना संजोया था। इसका नामकरण बनखंडी जूलॉजिकल पार्क के रूप में हुआ। नींव पत्थर डालने के बाद यह धरातल पर आकार लेना शुरू कर चुका है। जल्द पहला चरण मूर्त रूप भी ले लेगा। बनखंडी जूलॉजिकल पार्क में जलाशय तैयार हो चुका है। हिमाचल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 न्यूज़ चॉइस ऑफ हिमाचल के साथ।